अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है मोहसिन रज़ा। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास ब्लैक गो टू ओल्ड मॉडल है और उसमें आवाज़ नहीं आ रही तो उसे कैसे ठीक कर सकते हो। ये स्पेशली वीडियो हैदर अली भाई के लिए है, जिन्होंने पिछले दिनों कमेंट किया था कि भाई रिसीवर के आवाज़ के मसला के बारे में हमें एक वीडियो बना के दें। अगर आपके पास पिक और रिसीवर का मसला आ रहा है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएं, हम उस टॉपिक पे आपके लिए एक डिटेल से वीडियो बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। आपके पास ये देख सकते हैं ब्लैक गो टू ओल्ड मॉडल है और उसमें मसला क्या है कि उसमें आवाज़ ना आ रही हो। ये देख सकते हैं हमारे पास ये रिसीवर हमारा ऑन है, चल रहा है बिल्कुल, और उसमें मसला क्या है कि इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। तो सबसे पहले तो आप अपने टीवी को अच्छे से चेक कर लेना है, कोई पिन वगैरह चेक कर लें। अगर तब भी आपके आवाज़ का मसला जो है वो सही ना हो तो सबसे पहले आपने अपने टीवी को चेक कर लेना है। अगर ऐसे आप उसकी पिनों पे हाथ लगाने पे इस तरह की आवाज़ आ रही हो, सबसे पहले आपने क्या करना है, आपके टीवी में भी हो सकता है मसला हो, मैं ये वीडियो बना रहा हूँ रिसीवर के लिए, तो आपने ऐसे पिनों पे ऐसे हाथ लगा के चेक करना है। और आप देख रहे हैं अभी यहाँ पे एक अजीब सी आवाज़ ऐसे आ रही है। जब भी आपके पास ऐसी आवाज़ आ रही है तो आपका टीवी ओके होता है, तो मसला आपके रिसीवर में होता है। मैं दोबारा से लगा के चेक करवा देता हूँ। ये देख सकते हैं यहाँ पर लगा रहा हूँ, उसकी आवाज़ नहीं आ रही है। तो यहाँ पे इन पिनों के थोड़ा सा पीछे मैं आपको फोकस करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको बहुत सी ये देखे रजिस्टर, कैपेसिटर और ट्रांजिस्टर लगे होंगे। तो यहाँ पे ये जो दो रिसेंस हैं, ये दो, एक ये और एक इसके साथ वाली, ये जो है वो वीडियो की है और ये जो है ऑडियो की है। अदरवाइज़ आप दोनों पे लगा के भी पिन चेक कर सकते हो, इसमें कोई ऐसा मसला नहीं है। मैं दोबारा से आपको चेक करवा देता हूँ। इस ट्रांजिस्टर के आगे बिल्कुल ऑडियो किया है और उससे आगे वाली जो है वीडियो किया है। तो हम अगर इस पिन को डायरेक्ट यहाँ पे लगाते हैं तो यहाँ पे हमारी जो है वॉल्यूम आएगा। आप देख सकते हैं आवाज़ आ रही है। तो आपने करना क्या है, आपने सिंपली इसका इधर जंपर दे देना है। तो मैं इधर टू उधर आपको टच करवा के चेक करवा देता हूँ। और ये देख सकते हैं हमारा वॉल्यूम का जो है वो मसला बिल्कुल ठीक हो गया। मैं दोबारा से बता देता हूँ, ये जो ट्रांजिस्टर लगा होता है इसके आगे वाली जो होती है ऑडियो की होती है और उससे आगे वाली जो है वीडियो की होती है। तो यहाँ से डायरेक्ट आपने जंपर लगा लेना है। टेजर टच करवा के मैंने आपको चेक करवा दी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और साथ दबा दीजिए बेल के आइकन को, ताकि कोई भी नई आने वाली वीडियो आप मिस ना कर सको। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।